ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭ ଦିନ। କମ୍ପ୍ୟୁଟର ଶିକ୍ଷାକୁ ସହଯୋଗ କରିଛନ୍ତି। ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ତୁମେମାନେ ସମସ୍ତେ ଏଡିଟ୍ ମେନୁର କିଛି ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। ଆଜିର କ୍ଲାସରେ ଆମେ ପୂର୍ବ କ୍ଲାସରେ ଯାହା ଶିଖିଥିଲେ ତାହାର ଅଭ୍ୟାସ କରିବା। ଯଦି ତୁମର ମନେ ଅଛି କହିପାରିବ ତୁମେ କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଥିଲ। ପୂର୍ବ ଅଧ୍ୟାୟରେ ତୁମେ ଅଣ୍ଡୁ, ରେଡୁ, କଟ୍, ପେଷ୍ଟ, ସିଲେକ୍ଟ ଅଲ୍ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉ ରିପ୍ଲେସ୍ ବିଷୟରେ ଶିଖିଥିଲ। କହିପାରିବ ଆମେ ଅଣ୍ଡୁ କ'ଣ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ ଏବଂ ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ। ଆମ କାମରେ କିଛି ଭୁଲ ହେଲେ କୌଣସି ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ କିଛିକୁ ହଟାଇବା ପାଇଁ ଆମେ ଅଣ୍ଡୁ ବ୍ୟବହାର କରିଥାଉ। ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଜେଡ୍ ବଟନ୍। କହିପାରିବ ଆମେ ରେଡୁ ବ୍ୟବହାର କଲେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ରେଡୁର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ। ଆମେ ଅଣ୍ଡୁ ବ୍ୟବହାର କରି ଯାହା ବି ଶବ୍ଦ କିମ୍ବା ଅନ୍ୟ ଯାହା କିଛି ହଟାଇଥିଲେ ତାହାକୁ ଆମେ ପୁନର୍ବାର ରେଡୁ କମାଣ୍ଡ ବ୍ୟବହାର କରି ପାଇପାରିବା ଏବଂ ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ୱାଇ ବଟନ୍। କହିପାରିବ ଯଦି ଆମେ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍କୁ ଅଧିକ ଥର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ଚାହିଁବା ତେବେ ଆମକୁ କ'ଣ କରିବା ପାଇଁ ହେବ। ଆମକୁ ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍କୁ ଅଧିକ ଥର ବ୍ୟବହାର କରିବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମେ କପି ପେଷ୍ଟ ଅପସନ୍ର ବ୍ୟବହାର କରିବା। କଟ୍ ବ୍ୟବହାର କଲେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ କଟ୍ର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ କହିପାରିବ କି। ଆମେ କଟ୍ ବ୍ୟବହାର କରି ଗୋଟିଏ ଲାଇନ୍ କିମ୍ବା ପାରାଗ୍ରାଫକୁ ସେହି ଜାଗାରୁ ହଟାଇ ପାରିଥାଉ ଏବଂ ପେଷ୍ଟ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ତାହାକୁ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଜାଗାରେ ପେଷ୍ଟ କରିପାରିଥାଉ। ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏକ୍ସ ବଟନ୍। କହିପାରିବ ଆମେ ଫାଇଣ୍ଡ ଆଉ ରିପ୍ଲେସ୍ ବ୍ୟବହାର କଲେ କ'ଣ ହୋଇଥାଏ ଏବଂ ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ କ'ଣ ଅଟେ। ଫାଇଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ଆମର ଡକ୍ୟୁମେଣ୍ଟରେ କୌଣସି ୱାର୍ଡକୁ ଖୋଜି ପାରିଥାଉ ଏବଂ ରିପ୍ଲେସ୍ ଦ୍ୱାରା ଆମେ ସେହି ୱାର୍ଡକୁ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିପାରିଥାଉ। ଏହାର ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ହେଉଛି କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ପ୍ଲସ୍ ଏଫ୍ ବଟନ୍। ଏବେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ତୁମର କମ୍ପ୍ୟୁଟରକୁ ଅନ୍ କର ଏବଂ ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କର। ତେବେ ତୁମେ ସମସ୍ତେ ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କରିଦେଲ କି ନାହିଁ। ଯଦି ତୁମେ ରାଇଟର ଫାଇଲକୁ ଓପନ୍ କରିପାରିନାହଁ ତେବେ ଏହି ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେଖ ଏବଂ କିପରି ଓପନ୍ କରାଯାଏ ତାହା ଶିଖ। ସର୍ଟକଟ୍ କମାଣ୍ଡ ଦ୍ୱାରା ରାଇଟର ପେଜ୍କୁ ଓପନ୍ କରିବା ପାଇଁ ପ୍ରଥମେ ବାମ ହାତର ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ୱିଣ୍ଡୋ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ ଏବଂ ଆଉ ଗୋଟିଏ ଆଙ୍ଗୁଳିରେ ଆର୍ ବଟନ୍କୁ ଦବାଅ। ଏହାଦ୍ୱାରା ଗୋଟିଏ ବକ୍ସ ଆସିବ ଯାହାକୁ ରନ୍ କମାଣ୍ଡର ବକ୍ସ କୁହାଯାଏ। ଏଥିରେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ଭଳି ସ୍ପେସ୍ ନ ଦେଇ ଏସ୍ ରାଇଟର ଲେଖ। ତାପରେ ଓକେ ବଟନ୍ ଉପରେ ଗୋଟିଏ ଥର କ୍ଲିକ୍ କର। ଏହାଦ୍ୱାରା ରାଇଟରର ପେଜ୍ ଓପନ୍ ହୋଇଯିବ ଯେଉଁଭଳି ତୁମେ ଭିଡ଼ିଓରେ ଦେଖିପାରୁଛ। ଆଜିର କ୍ଲାସ୍ରେ ଯେଉଁଗୁଡ଼ିକର ଅଭ୍ୟାସ କରିବ ସେଗୁଡ଼ିକ ହେଲା ଅଣ୍ଡୁ, ରେଡୁ, କଟ୍, କପି, ପେଷ୍ଟ ଏବଂ ଫାଇଣ୍ଡ ଏବଂ ରିପ୍ଲେସ୍। ତାପରେ ଦେଖାଯାଇଥିବା ପାରାଗ୍ରାଫଟିକୁ ତୁମର ରାଇଟର ଫାଇଲରେ ଟାଇପ୍ କର ଏବଂ ଯେଉଁ ଅପସନ୍ ଗୁଡ଼ିକ କୁହାଯାଇଛି ତାହାକୁ ଗୋଟିଏ ପରେ ଗୋଟିଏ ଅଭ୍ୟାସ କର। ତେବେ
प्रथमे आमे अंडुर व्यवहार विषय अभ्यास करिबा। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तबे देखा जाइथियो वीडियो को देखो एवं अंडुर व्यवहार विषय सीख। एबे एही वीडियो देखि आमे अंडु कमांड किपरि व्यवहार करा जाए ताहा सिखिबा। अंडु कमांड व्यवहार करिया पई तुमे एडिट मेनू रु करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी करि परिबो। एडिट मेनू रु अंडु कमांड को व्यवहार करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाखो को नेकी जाओ जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ एवं गोटे थरो क्लिक करो। देखि परिबो सेठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउतिर प्रथम ऑप्शन अंडु रो रहिछि। एहाकु गोटे थर क्लिक कर एवं तुमे देखि पारिब तुमे टाइप करथिबा शेष लाइन टी लिभि जाइछि अर्थात हटि जाइछि। एहाकु मध्य तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस जेड बटन व्यवहार करी करि पारिब। एबे कंट्रोल प्लस जेड बटन को दबाओ एहा द्वारा तुमे देखि पारिब आउ गोटे लाइन लिभि जाइछि जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछो। एवं जदि आउ थरे अंडो कमांड व्यवहार करिया पई चाहिबो एडिट मेनू रो व्यवहार करि पारिबो एवं वीडियो रे देखाइथिया भली आउ थरे एडिट ऑप्शन को जाई अंडो कमांड उपरे आउ थरे क्लिक कले तुमे देखि पारिबो आउ गोटे लाइन लिभि जाइछि। सेही भली जदि आउ थरे करूछो तुमे देखि पारिबो आउ गोटे लाइन लिभि जाइछि। एही भली भाबरे तुमे लाइन गुड़ी को लिभाई पारिबो। एही भली तुमे अंडुर ऑप्शन को व्यवहार करी पारिबो। एबे आसो रेडुर व्यवहार विषय अभ्यास करिबा। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तबे देखा जाइथिबा वीडियो को देखो एवं रेडुर व्यवहार विषय सीख। एबे आमे रेडु ऑप्शन रो व्यवहार किपरि करा जाए ताहा एही वीडियो देखि सीखिबा। तुमे या पूर्वरु अंडु कमांड व्यवहार करी लाइन गुड़ी को लिभाई थिलो। रिडू कमांड अंडु कमांड रो ठीक विपरीत अटे अर्थात अंडु कमांड द्वारा तुमे लिभाई थिबा लाइन गुड़ी को पुनर्बार आमे रिडू कमांड व्यवहार करी पाई परिबा। एथि पई तुमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाखो को नेकी जाओ जेउपरि वीडियो रे देखि पारुछ एवं गोटे थर क्लिक कर सेठारे गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं तुमे देखि पारिब सेठारे गोटे ऑप्शन रिडुर रहिछि। एहाकु गोटे थर क्लिक कर जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ तुमे देखि पारिब तुमर लिभिथिबा शेष लाइन टी आसी जाइछि। एवं सेही भली जदि आउ थरे तुमे एडिट ऑप्शन रु रिडु ऑप्शन को व्यवहार करुछ तेबे लिभिथिबा लाइन टी पुनर्बार आसी जिवो। एही भली भाबरे तुमे लिभिथिबा लाइन को पाई परिबो एवं रेडु को तुमे शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वाई बटन व्यवहार करी मध्य पाई परिबो। जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ किंबा एडिट ऑप्शन रु रेडु ऑप्शन को क्लिक करी लिभिथिबा लाइन को मध्य पाई परिबो जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ। तापरे कट एवं पेस्ट रो व्यवहार विषय रे अभ्यास करिबा। जदि तुमको किछि असुविधा हेउछि तबे देखा जाइथियो वीडियो को देखो एवं कट आउ पेस्ट रो व्यवहार विषय रे सीख। एबे एही वीडियो देखि आमे कट ऑप्शन रो किपरि व्यवहार करा जाए ताहा सीखिबा। एथिपई प्रथमे आमे चाहुथिबा पाराग्राफ किंबा लाइन को सिलेक्ट करिया पई होइथाय जहा को आमे कट करिया पई चाहुचु एवं सिलेक्ट करिया पई तुमे शिफ्ट एवं एरो की व्यवहार करि परिबो एवं वीडियो रे देखाइ दिया भली तुमे तुमरो पाराग्राफ को सिलेक्ट करि परिबो। एहा परे एही ऑप्शन टी को कट करिया पई निजरो कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू को नेकी जाओ जेउ भली वीडियो रे देखि पारुछ एवं सेठारे गोटे थरो क्लिक कर। तापरे
सेठार थिबा कोट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो। एहा द्वारा तुम्हें सिलेक्ट करिथिबा पाराग्राफ टी कट होइजिबो। एहा को तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस एक्स बटन व्यवहार करी मध्य करी परिबो। एहा परे तुम्हें कट करिथिबा पाराग्राफ को आउ थरे पाइया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर जो जगह अछि सेहिठारे पेस्ट करी परिबो। एवं पेस्ट करिया पई तुम्हें पुनर्बार निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाखो को नै कि जाओ एवं सेठारे गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे सेठारे थिवा पेस्ट ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो जहा द्वारा तुम्हें कट करथिबा पाराग्राफ टी पुनर्बार आसी जिवो। सेही परे एहा को आउ थरे पाइया पई तुम्हें एडिट मेनू रु एहा को पेस्ट करि परिबो किंबा शॉर्टकट कमांड व्यवहार करी मध्य करी परिबो जो भली वीडियो रे देखि पारु छो। एही भली भाबरे तुम्हें कट एवं पेस्ट ऑप्शन रो व्यवहार करी परिबो। एबे कॉपी एवं पेस्ट रो व्यवहार विषय रे अभ्यास करिबा। जदी तुमको किछि असुविधा हेउछि तबे देखा जाइथियो वीडियो को देख एवं कॉपी आउ पेस्ट रो व्यवहार विषय रे सिखो। एबे एही वीडियो देखि आमे कॉपी सबमेनु को किपरि व्यवहार करा जाए ता सिखिबा। कॉपी करिबा पूर्वरु प्रथमे तुम्हें तुम्हारो लाइन किंबा पाराग्राफ को सिलेक्ट करिया पई होइथाय तुम्हें शिफ्ट एवं एरो की व्यवहार करी परिबो। एवं वीडियो रे देखाइथे भली तुम्हें तुम्हारो पाराग्राफ को सिलेक्ट करो। एहा परे एहा को कॉपी करिया पई तुम्हें कर्सर को एडिट ऑप्शन पाख को नियो जो भली वीडियो रे देखि पारु छ ता परे सेठार थिबा कॉपी ऑप्शन उपरे गोटे थरो क्लिक करो किंबा तुम्हें शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस सी बटन मध्य व्यवहार करि परिबो। कॉपी करिबा परे तुमको पेस्ट ऑप्शन को व्यवहार करिया पई होइथाय। एथि पई तुम्हें जेउठारे पेस्ट करिया पई चाहू छ सेठारे गोटे थरो क्लिक करो। एहा परे पेस्ट करिबा पई तुम्हें एडिट मेनू रु पेस्ट ऑप्शन को जाई पेस्ट करी परिबो जे भली वीडियो रे देखि पारु छ किंबा शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस वी बटन व्यवहार करी पेस्ट मध्य करी परिबो। एवं एहा को तुम्हें निजो इच्छा अनुसार अनेक थर मध्य पेस्ट करी परिबो जे भली वीडियो रे देखि पारु छ। एही भली भाबरे तुम्हें कॉपी पेस्ट को व्यवहार करी परिबो। एबे फाइंड एवं रिप्लेस रो व्यवहार विषय रे अभ्यास करो। आज तुम्हें पाराग्राफ रे गोटे शब्द को निजो नाम रे रिप्लेस करिबो। जदी तुमको किछि असुविधा हेउछि तेबे देखा जाइथियो वीडियो को देखो एवं फाइंड आउ रिप्लेस रो व्यवहार विषय रे सिखो। एबे आमे फाइंड एवं रिप्लेस ऑप्शन को किपरि व्यवहार करा जाए ताहा एही वीडियो देखि सिखिबा। कोनोसी वर्ड किंबा लाइन को जदि आमे फाइंड ऑप्शन द्वारा खोजिया पई चाहिबा प्रथमत सेही वर्ड किंबा लाइन तुम्हारा पाराग्राफ रे थिबा आवश्यक एवं एहार बनान मध्य समान थिबा आवश्यक। एबे फाइंड ऑप्शन को व्यवहार करिया पई निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को एडिट मेनू पाख को नहीं कि जाओ जो भली वीडियो रे देखि पारु छो एवं गोटे थर क्लिक करो। एबे एठारे थिबा फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन को गोटे थर क्लिक करो जो भली वीडियो रे देखि पारु छो तुम्हें देखि पारिबो गोटे बॉक्स ओपन होबो एवं जेउठारे सर्च फॉर लेखा जाइछि सेठारे तुम्हें खोजिया पई चाहूथिबा टेक्स्ट किंबा वर्ड को सेठे टाइप करो जो भली वर्तमान वीडियो रे दे टाइप करा दैछि। मने रखिबो तुम्हें खोजिया पई चाहूथिबा वर्ड रो बनान समान थिबा आवश्यक। एबे एठारे देखि पारिबो दुईटी ऑप्शन रहिछि फाइंड एवं फाइंड ऑल। जदि तुम्हें फाइंड ऑप्शन उपरे क्लिक करूछ तेबे तुम्हें खोजिया पई चाहूथिबा शब्दटी
गोटे थर सर्च हेबो एवं जदि फाइंड ऑल ऑप्शन ऊपर क्लिक करूछ तबे सही बनान रे समस्त शब्द गुड़िक सिलेक्ट होई जिवो किंबा हाइलाइट होई जिवो। एबे तुम्हें देखि पारिबो तुम्हें फाइंड करथिबा दे शब्दटी जेउ जेउ जागा रे रहिछि सही जागा गुड़िक सिलेक्ट होई जाइछि। एबे जदि या को रिप्लेस करिया पई चाहिबो एडिट मेनू को पुनर्बार जाओ जो भाई वीडियो रे देखि पारुछ एवं फाइंड एंड रिप्लेस ऑप्शन उपर पुनर्बार क्लिक कर। एबे पुनर्बार परी गोटे बॉक्स ओपन हेबो एवं वर्तमान तुम्हें सही दे शब्द बदल रे अन्य जहाँ भी रिप्लेस करिया पई चाहिबो रिप्लेस विथ बॉक्स रे सही शब्द किंबा टेक्स्ट को टाइप कर जो भाई वर्तमान वीडियो रे टाइप करा जाइछि प्रणव एवं एठार मध्ये दुईटी ऑप्शन तुम्हें देखि पारिबो रिप्लेस एवं रिप्लेस ऑल। जदि तुम्हें रिप्लेस ऑप्शन उपरे क्लिक करूछ तबे दे शब्दटी प्रथम जो लाइन ले रहिछि सेइठारे केवल रिप्लेस हेबो एवं जदि रिप्लेस ऑल उपरे क्लिक करूछ तबे दे शब्दटी जेउ जेउ जागारे रहिछि से समस्त जागारे प्रणव नामरे रिप्लेस होई जिवो। तुम्हें फाइंड एवं रिप्लेस ऑप्शन को शॉर्टकट कमांड कंट्रोल प्लस ए बटन व्यवहार करी मध्य करी परिबो। एबे जाओ एवं तुम्हारा फाइल को बंद करो। जदि फाइल बंद करिबारे किछि असुविधा होउछि तबे वीडियो को देखो एवं सीख। एबे एही वीडियो देखी आमे आमर राइटर फाइल को किपरी क्लोज करा जाए किंबा बंद करा जाए ताहा सिखिबा। एथिपई प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को क्रॉस भली थिबा ऑप्शन पाखो को नेकी जाओ जेउ भली वीडियो रे देखि पारु छ एहा को क्लोज बटन कुहा जाए। एहा उपरे गोटे थर क्लिक कर तुम आगर गोटे बॉक्स ओपन हेबो जेउ थिरे तीनोटी ऑप्शन देखि पारिबो सेव डिस्कार्ड एवं कैंसल। आज आमे आमर फाइल को सेव करिबा नहीं तेणु तुम्हें डिस्कार्ड ऑप्शन उपरे गोटे थर क्लिक कर या द्वारा तुम्हारो फाइल क्लोज होई जिवो एवं ता परे कंप्यूटर को सठिक भाबरे बंद कर। जदि किछि असुविधा होउछि कंप्यूटर को बंद करिवा पई तेबे एही वीडियो को देखी सीख। एबे आमर सिस्टम को किपरि शटडाउन किंबा बंद करा जाए एही वीडियो देखी सीखिबा। प्रथमे निजर कर्सर किंबा पॉइंटर को स्टार्ट बटन को आनी गोटे थर क्लिक कर जेउ भली वीडियो रे देखा जाइछि तापरे शटडाउन लेखा जाइथिबा जागा रे गोटे थर क्लिक कर एहा द्वारा तुम्हारा कंप्यूटर शटडाउन होई जिवो। आजिरो क्लास रे तुम्हें अंडू रेडू कट कॉपी पेस्ट एवं फाइंड आउ रिप्लेस रो अभ्यास कल कंप्यूटर शिक्षा को सहयोग करिछंती।